गाइस माय न्यू ब्लॉग। तो मेरा एक कुरियर आया जो मैं अनबॉक्स करता हूँ अभी। तो बताता हूँ आपको क्या है इसमें। तो बताता हूँ गाइस मैं आपको इसमें क्या है। तो हम इसको अनबॉक्सिंग तो बताता हूँ क्या है इसमें। ये तो एक बिल है गाइस, आप देख सकते हो, जो कि 750 रुपये का है। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे रेट भी लगा हुआ है यहाँ पे गाइस। तो देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो एक ये निकला हुआ है गाइस, देखिए अब वही आगा माइक, आप देख सकते हो गाइस। इधर तो कुछ लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, जो कि वही आगा माइक है। आज से मैं इसको यूज़ करूँगा गाइस, जो कि 700 का पड़ गया मेरे को। गाइस तो देख सकते हो ये कर रहा हूँ मैंने अनबॉक्सिंग इसकी। तो इसके अंदर एक और चीज़ है, पता नहीं किस चीज़ के लिए। तो ये तो स्टिकर है, इसको भी कहीं लगाएंगे। तो वो यह लिखा है इसके ऊपर। तो इसको रखते हैं साइड में। तो गाइस ये देख सकते हो, ये वो माइक है। इसकी एयर भी बहुत ही बड़ी लंबी है, आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे। ये इसका माइक है गाइस। तो अभी तो विदाउट मास्क माइक की हो रही थी रिकॉर्डिंग, अब मैं माइक से करूँगा गाइस। तब देखना कैसी लगती है वॉइस आपको। मेरा माइक, इसको रखते हैं साइड में, इसको रखते हैं यहाँ पे गाइस। और देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो गाइस एक ये जैकपॉट है, जो कि आप देख सकते हो गाइस, जो कि एम्पलीफायर से लगता है इसमें। ये यहाँ पे लगता है गाइस, फिर माइक यहाँ पे लग सकता है, लगता है यहाँ पे। तो फिर लगा के तो आप गाना भी गा सकते हो गाइस इसके साथ। तो एक और इसमें मिला है, जो कि सेल है यहाँ पे। तो आप देख पा रहे हो गाइस, छोटा जैसा है। तो आप देख सकते हो गाइस। और तो इसमें कुछ नहीं है, बाकी तो खाली है गाइस। हाँ एक और निकला, पता नहीं क्या है इसमें। पता नहीं गाइस क्या है, ये पूरी टाइप है गाइस, पता नहीं क्या है इसमें। देखिए ये भी मिला है गाइस इसमें। और ये है गाइस यहाँ पे, ये तो माइक की कवर है गाइस। तो ये तो माइक का कवर है गाइस। तो ये लगेगा यहाँ पे, जो कि ये है यहाँ पे, ये वाला। तो गाइस ये यहाँ पे लग जाएगा, इसको फिट कर देंगे गाइस यहाँ पे। माइक लग चुका है, तो आप देख सकते हो गाइस कैसी वॉइस आ रही है गाइस आपको। तो अभी खड़े हैं गाइस धूप में। तो आपने अनबॉक्सिंग भी देखी होगी गाइस आपने। तो लग गया हमारे गाइस, जो कि यहाँ पे लगता है। इसकी बहुत ही बड़ी एयर है गाइस, आप देख सकते हो गाइस। गाइस अभी बैठे हुए हैं रूम में गाइस। तो सभी हो गए हैं बिस्तर में पैक, ये देख सकते हो गाइस। इस साइड भी पैक हो गए हैं गाइस, फोन चला रहे हैं ये। तो मिलते हैं गाइस थोड़ी देर के बाद आपके साथ। तो ये बन रही है चपातियाँ, जो कि ये बना रही है। ये मामा जी बैठे हैं, ये ऋतिक है, ये मामा जी है यहाँ पे बैठी हुई। और एक सिस्टर ये बैठी हुई है यहाँ पे, इसका नाम प्रिया है, इसका नाम मोहिनी है, इसका नाम अक्षु है, इसका नाम ऋतिक है। तो ये बैठे हैं गाइस। तो बन रही है यहाँ पे चपातियाँ, जो कि ये बना रही है मोनू। तो गाइस आप देख सकते हैं मम्मी इनको जला के ही ख़त्म कर रही है। बैठे हुए हम किचन के अंदर सभी लोग, आप देख सकते हैं। तो हम पी रहे हैं गाइस चाय चुए। मैं शादी शुदी के लिए मैंने बोला उसमें यार बंदा है मदन उसके जल्दी लगी शादी करने के लिए, तब तेरी सेटिंग हो जानी, जल्दी आ जाएगी। तो गाइस लगे हैं मजे यहाँ पे किचन में। तो गाइस अभी आपको वॉइस बहुत ही अच्छी आएगी, जो कि बोया का माइक लगा दिया है, मैंने लाया था, जो कि यहाँ पे लगाया गाइस। तो आप देख सकते हो। तो गाइस मिलता हूँ थोड़ी देर बाद आपको।
अभी बज रहे हैं रात के 8। तो अभी जस्ट खा खू के आ गए हैं किचन को। तो गाइस आप देख सकते हैं अभी हो रहे हैं बिस्तरे गाइस। तो अभी हो गई है सोने की तैयारी, कोई बंदे तो सो भी गए हैं गाइस। तो देख सकते हो आप लोग पैक हो गए हैं। तो ये कर रही है बिस्तरा, जो कि मोनू है, ये कर रही है बिस्तरा। तो गाइस बैठेंगे थोड़ी देर, मूवी में भी देखेंगे गाइस। गाइस आज बना था साग और चपातियाँ, तो खा के आ गए हैं रूम को। तो गाइस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट ब्लॉग में। तो गाइस तब तक के लिए बाय।